टेंशन मत लेना, तुम टेंशन मत लेना, तुम्हारी वो पर्ची मुझे मिल गई है। तुम टेंशन मत लेना, तुम्हारी वो पर्ची मुझे मिल गई है, उसमें बताए सारे मुजरिमों को सजा दे दी गई है। तुम टेंशन मत लेना। मिटा दिया मैंने तुम्हारा नंबर मेरे फोन से, मिटा दिया मैंने तुम्हारा नंबर मेरे फोन से, जिसे जाने अनजाने आदत सी हो गई थी हमारे गुफ्तगू में हमसफर बनने की। पर तुम टेंशन मत लेना, सिर्फ यादों में गूंजते रहने वाली तुम्हारी आवाज को सुनते रहने की सजा उसे दे दी है मैंने। वो मेरी शॉल जिसे तुम कश्मीर घुमाने ले गई थी, ये ऐसा नहीं है कि सिर्फ शॉल दे रही, तो वो मेरी शॉल जिसे तुम कश्मीर घुमाने ले गई थी, ठंड लगने पर नादान बच्ची की तरह तुमसे आके लिपटती थी। वो मेरी शॉल जिसे तुम कश्मीर घुमाने ले गई थी, ठंड लगने पर नादान बच्ची की तरह तुमसे आके लिपटती थी। पर तुम टेंशन मत लेना, अब सिर्फ मेरी अलमारी की तपिश महसूस करने की सजा उसे दे दी है मैंने। वो छाता जो बीते अनगिनत इश्क के सावन हमें पास लाता था, वो छाता जो बीते अनगिनत इश्क के सावन हमें पास लाता था, अब तहखाने में अकेला रोता रहता है। पर तुम टेंशन मत लेना, अब हर फुरकत सावन में आंसू भिगोने की सजा उसे दे दिए मैंने। तुम्हारा जिक्र करने वाली मेरी हर एक नज्म, तुम्हारा जिक्र करने वाली मेरी हर एक नज्म मिसरों में खुद का बंटवारा कर मेरे कूड़ेदान में अपना बसेरा बना चुकी है। पर तुम टेंशन मत लेना, खुद से जुदा होकर भी अपनों में ही रहने की सजा उन्हें दे दी है मैंने। तुम्हारी रूह जिन्हें छुई थी उन मेरे हाथों को, तुम्हारी रूह जिन्हें छुई थी उन मेरे हाथों को, अब सिर्फ दफ्तर के काम ही पास बुलाते हैं। पर तुम टेंशन मत लेना, अब किसी के भी रूह से वाकिफ रहने की सजा उन्हें दे दी है मैंने। अब इतना सब उसने पर्ची में लिख चुकी है वो, पर अभी एक आखिरी चीज उसने बताई है। अब दिल की इतनी फिक्र क्यों करती हो, अब दिल की इतनी फिक्र क्यों करती हो, वैसे भी उसे तुम्हारे साथ रहना ज्यादा पसंद था। अब दिल की इतनी फिक्र क्यों करती हो, वैसे भी उसे तुम्हारे साथ रहना ज्यादा पसंद था, अब मेरे साथ रहकर क्या खाक जी पाएगा। पर तुम टेंशन मत लेना, पर तुम टेंशन मत लेना, क्योंकि धड़कते रहने की सजा उसे दे दी है मैंने। या खुदा कैसा खेल खेल गई तुम, या खुदा कैसा खेल खेल गई तुम, ये पर्ची छोड़ गई हो जो ना तुम्हें भेज पाऊंगा वापस, ना अपना पाऊंगा कभी, ना तुम्हें भेज पाऊंगा वापस, ना अपना पाऊंगा कभी, अब रहेगी ये पर्ची हमेशा मेरे साथ, बची कुची नज्मों के डायरी के आखिरी पन्नों में। और अब जब किसी महफिल में पढ़ूं अपनी नज्में, और अब जब किसी महफिल में पढ़ूं अपनी नज्में, तो ताकझाक करती वो पर्ची गोद में आ बैठेगी। अब जब किसी महफिल में पढ़ूं अपनी नज्में, तो ताकझाक करती वो पर्ची गोद में आ बैठेगी। सब पूछेंगे जनाब कोई नई नज्म है क्या, पर तुम टेंशन मत लेना, उस पर्ची को शॉपिंग लिस्ट कहते रहने की सजा खुद को दे दी है मैंने। थैंक यू।